मेरे पास था एक एलईडी ख़राब बल्ब चार्जिंग वाला। इसका जो है कि बैटरी ख़राब हो चुका था, तो चलिए इसको रिपेयर करने का प्रयास करते हैं, फिर देखते हैं कैसा लाइट का परफॉर्मेंस होता है। अभी जो ये बैटरी चार्ज नहीं है, इसका पहले बैटरी चार्ज कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारी बैटरी चार्ज हो चुकी है। नेगेटिव पॉजिटिव को देखते हुए इसका वायर जोड़ है, आप लोग देख सकते हैं। अब ये बल्ब कैसे जल रहा है, काफ़ी अच्छी रोशनी है। चलिए इसको कस देते हैं।